आधे सैयारे पर सरवत हुसैन। ये रिकॉर्डिंग अदबी दुनिया की जानिब से की गई है। अदबी दुनिया उर्दू हिंदी अदब के फ़रोग़ के लिए काम करने वाला इदारा है। ये रिकॉर्डिंग्स तमाम लोगों के लिए मैसर हैं। इन्हें कहीं भी बआसानी सुना और डाउनलोड किया जा सकता है। हम इन रिकॉर्डिंग्स को मुख्तलिफ़ स्पॉन्सर्स की मदद से यहाँ अपलोड कर पाते हैं, जिनके हम बेहद शुक्रगुज़ार हैं। आप भी हमारे मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट से जुड़ सकते हैं। इस रिकॉर्डिंग का इंतसाब अदब दोस्त शख्सियत मकसूद हुसैन के नाम किया गया है। शुक्रिया। आधे सैयारे पर मरहूम अब्बा जी के नाम, कहीं भी हो वो सितारा यहाँ से दूर नहीं। सरवत। नज़्में। ये अब्र ये बौछार, इस ख्वाब में हमको चलना है लगातार। एक नज़्म कहीं से भी शुरू हो सकती है। एक नज़्म कहीं से भी शुरू हो सकती है। जूतों की जोड़ी से, या कब्र से जो बारिशों में बैठ गई, या उस फूल से जो कब्र की पायंती पर खिला। हर एक को कहीं ना कहीं पनाह मिल गई। चूटियों को जाए नमाज के नीचे, और लड़कियों को मेरी आवाज़ में। मुर्दा बैल की खोपड़ी में गिलहरी ने घर बना लिया है। नज़्म का भी एक घर होगा, किसी जिला वतन का दिल या इंतज़ार करती हुई आँखें। एक पहिया है जो बनाने वाले से अधूरा रह गया है। इसे एक नज़्म मुकम्मल कर सकती है। एक गूंजता हुआ आसमान नज़्म के लिए काफ़ी नहीं, लेकिन ये एक नाश्तेदान में बआसानी समा सकती है। फूल, आंसू और घंटियाँ इसमें पिरोई जा सकती हैं। इसे अंधेरे में गाया जा सकता है, त्योहारों की धूप में सुखाया जा सकता है। तुम इसे देख सकती हो, खाली बर्तनों, खाली कमीज़ों और खाली गहवारों में। तुम इसे सुन सकती हो, हाथ गाड़ियों और जनाज़ों के साथ चलते हुए। तुम इसे चूम सकती हो बंदरगाहों की भीड़ में। तुम इसे गूंज सकती हो पत्थर की नांद में। तुम इसे उगा सकती हो पुदीने की क्यारियों में। एक नज़्म किसी भी रात से तारीक नहीं की जा सकती, किसी तलवार से काटी नहीं जा सकती, किसी दीवार में कैद नहीं की जा सकती। एक नज़्म कहीं भी साथ छोड़ सकती है, बादल की तरह, हवा की तरह, रास्ते की तरह, बाप के हाथ की तरह। विसाल। खुशबू की आवाज़ सुनी, गुंचे लब के खिलते ही, पानी पर कुछ नक्श बने, परतवे शाख के हिलते ही, सारी बातें भूल गए उससे आंखें मिलते ही। बारिशों में। टहनियाँ बादल न हो जाएं कहीं, बस्तियाँ ओझल न हो जाएं कहीं, लड़कियाँ पागल न हो जाएं कहीं। चाहत। आदमी, पेड़ और मकान, साफ नीला आसमान, संगरेज़े और गुलाब, सब के सब अच्छे लगे उसके घर जाते हुए। ये गीत तुम्हारा घर है। आँखों से ज़्यादा गहरा, किरणों सा गर्म सुनहरा, आवाज़ों सा तरोताज़ा, तारों सा बेअंदाज़ा, ये गीत तुम्हारा घर है। सितारे का गुमान। साया है गहरी चुप का अकेले मकान पर, दिल मुतमईन बहुत है मगर इस गुमान पर। रोशन है एक सितारा हमारे भी नाम का, पेड़ों की चोटियों से उधर आसमान पर। बहता हुआ पानी। बहता हुआ पानी, पेड़ों के माथे को चूम गए बादल, शाखों से टकराए हाथ, कच्चे फलों की खुशबू जगाए, सूरज की बाहों में रात। बहता हुआ पानी। बंदरगाह में गर्म पुरशोर दिन का आगाज़। सूरज देखने वाली आँख, मेहनत करने वाले हाथ, गीले तख्ते जलते पैर, अच्छे लोगों सुबह बखैर। दिन और झाग। धूप और दूरियों के दरमियान एक आवाज़ सुनाई देती है, जैसे मछली सियाह जाल से बेखबर सुनहरी परों से पानी काटती है। पानी का हाथ। उजले परिंदों, वो दिन कितना मैला होगा, आसमान बहुत दूर दूर तक फैला होगा, मैं कश्ती के फर्श पे गिर जाऊंगा थक कर, पानी का हाथ सुला देगा मुझे थपक थपक कर।
उदासी का गीत। शाम हुई, आंसुओं में भीगने लगे लड़कियों और फूलों के अनगिनत नाम। कहीं किसी पड़ाव पर रुके हुए लोग, कहीं किसी अलाव पर झुके हुए पेड़। सफ़र किया बादलों ने तारे के बग़ैर। ये मेरे ख्वाब का मकान। कितने बरस गुज़र गए, कोई चिराग कोई फूल तुमने मुझे दिया नहीं। ख्वाब मेरे सुने नहीं, चाक मेरा सिया नहीं। सुबह के बाद दोपहर, शाम में डूब जाएगी। शाम के बाद रात है, रात के बाद फिर कहाँ। ये मेरे ख्वाब का मकान। यहाँ तक कि शाम हो जाती है। परिंदों और बादलों से खाली आसमान के नीचे किसी दूर दराज स्टेशन के बरामदे में रेत भरी बाल्टियाँ और एक भारी जंजीर। जंगले को थाम कर फैलती हुई बेलें, रुकी हुई मालगाड़ी के पहिए और पत्थरों की अबदी खामोशी में करीब आती हुई याद। कभी कभी चमकने वाली बिजली की चकाचौंध में आबाई मकान की झलक, जहाँ क्यारियों के पास एक बेलचा बारिशों में भीग रहा है। कोई हमारा नाम लेकर पुकारता है। क्या वो लड़की अब भी किसी खिड़की पर कोहनियाँ टिकाए हमें उदासियों के सरसराते झुंड से गुजरते देख सकती है? यहाँ तक कि शाम हो जाती है। फूल की हिकायत। बस इतना याद है, सुर्ख पंखड़ियों वाला एक फूल था जो धूल भरे समुंदर से गुजरते हुए गुम हुआ। ऐ खूबसूरत आँखों वाली लड़की, करीब आ, वो फूल तुझ में जल रहा है। टूट गई छाँव। टूट गई छाँव दूधिया मुंडेर है। मैदानों मकानों में सवेर है। छाछ फटकती हुई कलाई संगीत है। बांस की खपच्चियों पे बैलों के झुकाव में आसमानी पल्लुओं पे धूप है। खेतों से खेलती खजूर की चटाइयाँ, भेद भरे पत्थरों पे गूंजती खड़ाओं। पुराने दोस्तों की नाराज़गी। सूरज ने घूर के देखा, पत्तों ने शोर किया, हवा ने बढ़कर झरने के गीतों को समेट लिया। हरियाली में उगे हुए तारों ने मुझसे बात न की, मैं लौट आया। बचपन और उदासी की हद पर। मैं अपने ख्वाबों के साथ गुजरता हूँ। ऊंचाई से गिरती रात में दीवारों दरवाज़ों की पहचान बहुत मुश्किल है। वैसे भी रुक जाने सुस्ताने वाले दीवारों का हिस्सा हैं। धूप चमकती है। बचपन और उदासी की हद पर मैदान फराकों और गुलदस्तों से भर जाता है, या शायद एक बेंच, या फिर साल महीने पुलों सुरंगों और आईनों पर नींद के झोंके। एक मुसलसल चीख उड़ाए लिए जाती है। इतनी तेज़ हवा में इत्मीनान का सांस तुम्हारे लहजे में दीवार सुनाई देती है। दीवारों से बचता छुपता मैं अपने ख्वाबों के साथ गुजरता हूँ। दुश्वार दिन के किनारे। ख्वाबों में घर लहरों पर आहिस्ता खुलता है, पास बुलाता है, कहता है धूप निकलने से पहले सो जाऊंगा। मैं हंसता हूँ, लड़की तेरे हाथ बहुत प्यारे हैं। वो भी हंसती है, देखो लालटेन के शीशे पर कालक जम जाएगी। बारिश की ये रात बहुत काली है। कच्चे रास्ते पर गाड़ी के पहिए घाव बनाकर खो जाते हैं। एक सितारा 20 बरस की दूरी पर अब भी रोशन है। गीत के एक किनारे पर। गीत के एक किनारे पर मैं, दूसरी जानिब रंज खुशी और ख्वाबों की आज़ाद ज़मीनें। गीत के रुख पर खुलते दर और चढ़ती बढ़ती बेलों की पेचीदगियों में एक एक करके खिलते तारे। गीत किनारे धूप, मवेशी और मगनमुख झोंपड़ियों में जलते चूल्हे, खेलते गर्द उड़ाते बच्चों की मटमैली सुबहें। शामें मीठी नींदों की बरखा से जलथल, जैसे दूर दराज जगहों से बहते सहते आ गिरते हैं गीतों में गीतों के धारे। इसी दालान भर तन्हाई की हद पर। इसी दालान भर तन्हाई की हद पर सितारों को हवा से गुफ्तगू करते गुजरते, सुबह के हमराह मिट्टी के पियालों पर उतरते घूंट भरते, अध खुले जुज़दान से सैराब आईनों के रुख पर सुरमई शम्मे जलाते देखना और भूल जाना। सदी के चौथाई टुकड़े पर।
सदी के चौथाई टुकड़े पर झपटने वाले हजारों चांद और सूरज, या सिर्फ एक दिन गर्म पुरशोर नमाजों और लड़कियों के झुंड में रास्ता बनाता हुआ, हवाएं, बरामदे और अहाते, घी लगी रोटियों से आगे किताबों में रेंगती हुई तहजीब, पानी की ज़िंदगी या पानी की मौत, लड़कियों की हंसी, पानी के सांप की तरह सफ़ेद बेजहर, दोनों पतवारों ने एक ही कश्ती से चांद को गुलाबी होते हुए देखा और पानी पर पहला पेबंद लगाया। फिर वही आग दोहराई गई उस शाम, पत्थर से तराशी हुई मेज के गिर्द। वो शोलों के बदलते हुए रंग में भी खामोश रहे और हमसे कोई भेद छुपा न सके। अंधेरी कोठरियों में रोशनदान नहीं बनाए कि सितारे सुस्ताने को आ बैठते हैं। दुखी हुई पोरों के लिए आवाज़ों के नुचे हुए पंख बहुत, तालियों और झंडियों के दूसरे किनारे घोड़ों के बजते सुम और चाबुकों के तेज झक्कड़ आरायशी मेहराबों को बहा ले गए। चौथी दस्तक पर दरवाज़ा खोलने वाले सहम गए। दर्जों और दराड़ों से खबरें छन छन कर आती हैं। दूर अंदेश दरख्तों की खिलत छीनने वाले गली गली में धूल भरे पहनावे बांट रहे हैं। आधे सैयारे पर फूलों की बोहतात में किसी को नींद नहीं आई। चबूतरों अनाज घरों को सराहते हुए गल्ला गाहने के समय, किताबों हथियारों को कैद, गीतों को रिहाई, दुश्मनों को जमहरीर, कोई बोल हवाओं की हदों को चूमता हुआ कि आधे सैयारे पर अब भी सूरज का चिराग झूमता है। लफ्ज़ों के दरमियान देखते ही देखते उन्होंने सैयारे को लफ्ज़ों से भर दिया। फैसलों और फासलों को तूल देने का फ़न उन्हें खूब आता है। जहाज़ बंदरगाहों में खड़े हैं और घरों, गोदामों, दुकानों में किसी लफ्ज़ के लिए जगह नहीं रही। इतने बहुत से लफ्ज़, उफ़ खुदाया, मुझे इस ज़मीन पर चलते हुए 28 बरस हो गए। बाप, माँ, बहनों, भाइयों और महबूबाओं के दरमियान, इंसानों के दरमियान मैंने देखा, तारीफ़ों, तारुफ़ों और ताज़ियतों के लिए उनके पास लरसते हुए होठ हैं, डबडबाई हुई आँखें हैं, गर्म हथेलियाँ हैं। उन्हें किसी अबलाग की ज़रूरत नहीं। नान बाई गुनगुनाता है, उसे लफ्ज़ नहीं चाहिए। एक नांद आटा गूंदने के लिए, एक तख्ता पेड़े बनाने के लिए, एक सलाख तनूर से रोटी निकालने के लिए। नान बाई, काम ख़त्म कर लो तो मेरे पास आना। यहाँ किनारे पर सरकंडों का जंगल आप ही आप उगाया है। कुछ कलम मैंने तराशे हैं और एक बांसुरी। बाकी सरकंडों से एक कश्ती बनाई है। गडरिया, किसान, दस्तकार, मौसीकार, आहनगर सब तैयार हैं। कुछ आवाज़ें कश्ती में रख ली हैं। मदरसे की घंटी, एक लोरी और एक दुआ। एक नई ज़मीन पर ज़िंदा रहने के लिए इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। दरख्त मेरे दोस्त, तुम मिल जाते हो किसी न किसी मोड़ पर और आसान कर देते हो सफ़र। तुम्हारे पैर की उंगलियां जमी रही पाताल के भेदों पर। कायम रहे मेरे दोस्त तुम्हारे तने की मतानत और क़ुव्वत। धूप और बारिश तुम्हें अपने तोहफ़ों से नवाजती रहे। तुम बहुत पुरवकार और सादा हो। मेरे थैले को जानना चाहते हो? ज़रूर, ये लो, मैं उसे खोलता हूँ। रोटियाँ, दुआएं और नज़में। मेरे पास इससे ज़्यादा कुछ नहीं। एक शायर के पास इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता। अगर मेरे पास एक और ज़िंदगी होती तो मैं अपनी पहली ज़िंदगी तुम्हारी जड़ों पर गुजार देता। मगर मैं घर से ख़ानदान भर खुशियों के लिए निकला हूँ और वहाँ मेरा इंतज़ार किया जा रहा है। तुमने मेरे दोस्त, हाँ तुमने बहुत कुछ सिखाया है मुझे। मसलन ज़मीन और आसमानी बिजली और हवा और इंतज़ार और दूसरों के लिए ज़िंदा रहना। बहुत कीमती हैं ये बातें। मैं क्या दे सकता हूँ इस फैयाज़ी का जवाब। मेरे पास तुम्हारे लिए एक रोटी और दुआ है। रोटी तुम्हारी चूंटियों के लिए, दुआ तुम्हारे आखिरी दिन के लिए। मुझे मालूम है तुमने कुल्हाड़ी के मुसाफे और आरी की हंसी से कभी खौफ नहीं खाया, मगर तुम रोक नहीं सकते उन्हें। कोई भी नहीं रोक सकता।
खुदा करे तुम्हारी शाखों से एक झोपड़ी बनाई जाए, बाजुओं के घेरे में ना आने वाले तुम्हारे तने की लकड़ी बहुत काफ़ी है। दो पहियों और एक कश्ती के लिए दोस्त हम फिर मिलेंगे, मुसाफिर और छकड़ा, मुसाफिर और कश्ती, कहीं ना कहीं हम फिर एक साथ होंगे, कहीं ना कहीं एक साथ हम सामना करेंगे हवा का और रास्तों का, मुसर्रत का और मौत का। मैं तुम्हें याद कर रहा था जब दरख्त खामोश थे और बादल शोर कर रहे थे। मैं तुम्हें याद कर रहा था जब औरतें आग रोशन कर रही थीं। मैं तुम्हें याद कर रहा था जब मैदान से एक बच्चे का जनाजा गुजर रहा था। मैं तुम्हें याद कर रहा था जब कैदियों की गाड़ी अदालत के सामने खड़ी थी। मैं तुम्हें याद कर रहा था जब लोग इबादत गाहों की तरफ जा रहे थे। मैं तुम्हें याद कर रहा था जब दुनिया में हर शख्स के पास एक न एक काम था। मैं तुम्हें याद कर रहा था। मल्लाह का दिल, किसी ने नहीं देखा मल्लाह का दिल, यहाँ तक कि शाम आ गई। वो गिर पड़ा एक ऊंचे मस्तूल से, कभी ना उठने के लिए। किसी ने नहीं देखा मल्लाह का दिल, जब वो फेंक दिया गया पत्थर की तरह गहरे पानी में। किसी ने नहीं देखा मल्लाह का दिल, और उसमें सोई हुई एक लड़की को किसी ने नहीं देखा। पेपर वेट, पेपर वेट ठोस शीशे का बना हुआ है जिसके अंदर फूल हैं जैसे समुंदरी तह में खिलते हैं। 8 जलपरियां हैं जो रक्स कर रही हैं। पेपर वेट इसलिए है कि कागज़ को हवा की इज्जत से महफूज रखे। पेपर वेट एक सैयारा है जिसमें लोग रहते बसते हैं, लेकिन पेपर वेट इन सब बातों से बेखबर है। उसे तो सिर्फ शायर की आंख ने ज़िंदगी दी और मार दिया। सुबह होते ही 8 करोड़ मसखरे निकल आते हैं सड़कों पर और शुरू कर देते हैं नाच। 8 करोड़ मसखरे निकल आते हैं अपने रंगे चेहरों और लंबी टोपियों के साथ। तोड़ फोड़ डालते हैं आसमान, धज्जी धज्जी कर देते हैं धूप, उलझा लेते हैं हवा की डोर अपने हाथों में। रास्ता नहीं देते मैयत गाड़ियों को और आग बुझाने वाले इंजन को। भर देते हैं सैयारे को बेहुदा फ़िक्रों से। और शाम आती है, लौट जाते हैं सूरज के साथ कोरस गाते हुए। और रात होती है और सुबह होती है। सुबह होते ही 8 करोड़ मसखरे निकल आते हैं सड़कों पर और शुरू कर देते हैं नाच। 10 से ऊपर, इतने घर इतने सैयारे, कंकर पत्थर कौन गिने, 10 से ऊपर कौन गिने। औजारों के नाम बहुत हैं, हथियारों के दाम बहुत हैं। ऐ सौदागर कौन गिने, 10 से ऊपर कौन गिने। ऐ दिल ऐ बेकल फव्वारे, कितने घाव बने हैं प्यारे। अपने अंदर कौन गिने, 10 से ऊपर कौन गिने। कितनी लहरें टूट गई हैं बीच समुंदर, कौन गिने। यहाँ मज़ाफ़ात में इस वक्त, ठीक इस वक्त जब ज़मीनी घड़ियाँ सुबह के 7:30 बजा रही हैं, एक पहिया बनाया जा रहा है। लकड़ी के तख्तों को गोलाई देना मामूली काम नहीं। अपने वुस्त से बाहर फूटती हुई रोशनी, औरत के बिरहना जिस्म के बाद ये पहला मंज़र है जिसने मुझे रोक लिया है। और मैं भूल गया हूँ कि सैयारे पर कोई मौसम भी है और मेरा एक नाम भी है। पहियों की एक जोड़ी दरवाजे से लगी खड़ी है। गाड़ीबान आएगा और ये 2 फूल ले जाएगा। मेहरान मुझे दो, मेहरान मुझे दो आवाज़ का एक पंख। मेहरान मुझे दो टूटे हुए रिश्ते, पुरखों के नविश्ते। मेहरान मुझे दो ज़रख़ेज़ किनारा, ये हाथ तुम्हारा गर्म और सुनहरा। मेहरान मुझे दो उम्मीद और पानी। वाई, कोह यारा देख पश्चिम के किनारे, चीखते रंगों का धारा। कोह यारा दूर नीचे बस्तियों से, लहलहाती पस्तियों से, देखता है घर तुम्हारा। कोह यारा रात आ जाती है पल में, कोई कहता है जबल में, दूर है अब भी सितारा। कोह यारा। काफ़ी, क्या तंबूर कहे मिट्टी के अंधियाओं अंदर,
کیا تنبور کہے مٹی پانی کا سیارہ، گونج رہا ایک تارا، کیا کیا نور کہے مٹی کے اندھیاؤ اندر، کیا کیا نور کہے دل اندر دریاؤ سائیں، آؤ سائیں مٹی کی تہداری اندر، کیاری اندر، زرد زبور کہے مٹی کے اندھیاؤ اندر، کیا تنبور کہے۔ کاندھے پہ دھرے ساز، گلیوں سے گزر جاؤں کاندھے پہ دھرے ساز، سب لوگ ہمارے اس پار سے دھارے، کاندھے پہ دھرے ساز، اس شوخ نے اب تک کھولے ہی نہیں دوار، یہ ابر یہ بوچھار، اس خواب میں ہم کو چلنا ہے لگاتار، کاندھے پہ دھرے ساز، یہ شام سہانی آنکھوں سے پرانی، مہران کے پانی، تجھ میں نہ اتر جاؤں کاندھوں پہ دھرے ساز۔ ساتھ بیلا، اپنی آنکھیں بند کر لو اور میرے ساتھ آؤ، ایک دریا ایک کشتی، ایک کشتی دو مسافر، دو مسافر ایک جزیرہ، ایک جزیرہ اور چاروں سمت پانی، ایک راجا ایک رانی۔ آدھے سیارے پر، آدھا پیڑ خزاں کی زد میں جس پر پھول نپات، آدھے سیارے پر سورج آدھے پر برسات، آدھے فوارے پر پانی اور آدھے میں ریت، سچے ہاتھ دراتی والے کاٹ رہے ہیں کھیت، اچھی فصل ہوئی ہے اب کے مالک کا احسان، اس آنگن میں آؤ ساتھی مل کر کوٹیں دھان، ایک طرف پیتل کی گھنٹی ایک طرف دیوار، اس اجلی آواز کے رخ پر کھولے رکھو دوار، خالی ہاتھ نہیں لوٹے گا اے میرے پاتال، کان کنوں کا ٹوکرا ہو یا ماہی گیر کا جال۔ پیتل کی گھنٹیاں، ہرے بھرے بن میں چوپایوں کے ساتھ ہیں پیتل کی گھنٹیاں، گرجا کی ڈور میں مندر کی بھور میں مکتب کے شور میں سدا یوں ہی بجا کریں پیتل کی گھنٹیاں۔ غیر حاضر زندگی کے سامنے، غیر حاضر زندگی کے سامنے، بارشوں میں جھومتے گاتے شجر، آندھیوں میں رقص فرماتے شجر، غیر حاضر زندگی کے سامنے، ایک سیارے کے جلنے کا سما، آدمی کے بچ نکلنے کا سما، غیر حاضر زندگی کے سامنے، ایک محبوبہ کا جسم دل نواز، بچھتا جاتا صورت جائے نماز۔ نیلی بارش، نیلی بارش تیری آنکھوں میں جیسے یہ منظر پہلے بھی دیکھا ہو میں نے، آئینے کے دل میں یا پھر اس دروازے میں جو کالی مٹی کے پاتال میں کھلتا ہے، کالی مٹی کا پاتال ہمارا بچپن، بچپن اور جنت کی چڑیاں، نیلی بارش میں سب کچھ بھیگ رہا ہے، بھیگے رنگوں سے تصویر بناؤں تیرے بدن پر، میں نیلی بارش تو کالی مٹی، تیرے ہونٹ دہک اٹھے ہیں جیسے شعلے نیلی بارش کے آئینے میں جل اٹھے ہوں۔ ایک پل بنایا جا رہا ہے، میں ان سے پوچھتا ہوں پل کیسے بنایا جاتا ہے، پل بنانے والے کہتے ہیں تم نے کبھی محبت نہیں کی، میں کہتا ہوں محبت کیا چیز ہے، وہ اپنے اوزار رکھتے ہوئے کہتے ہیں محبت کا مطلب جاننا چاہتے ہو تو پہلے دریا سے ملو، روئے زمین پر دریا سے زیادہ محبت کرنے والا کوئی نہیں، دریا اپنے سمندر کی طرف بہتا رہتا ہے، یہ سپردگی ہے، سپردگی بچپن ہے اور بچپن بہشت، لیکن بہشت تک پہنچنے کے لیے ایک جہنم سے گزرنا پڑتا ہے، میں پوچھتا ہوں جہنم کیا ہے، وہ کہتے ہیں اس سوال کا جواب درختوں کے پاس ہے، کوئی بھی موسم ہو وہ اپنی جگہ نہیں چھوڑتے، انہیں مٹی سے محبت ہے، انہیں پرندوں اور چوٹیوں سے محبت ہے جو ان کے جسم میں گھر بناتی ہیں، گھر کیا ہے میں پوچھتا ہوں، وہ سب ہنسنے لگتے ہیں، پہلا مزدور کہتا ہے اپنی عورت کی طرف جاؤ، ہر سوال کا جواب مل جائے گا۔ پکاسو کے مسخرے، رنگے ہوئے چہرے، لمبوتری ٹوپیاں، بے ہنگم لباس، کبھی تار پر چلتے ہوئے، کبھی ایک جھولے سے دوسرے جھولے پر، منہ سے رنگین کاغذ نکالتے ہوئے، کبھی سر کے بل، کبھی خوابوں کے بل، مگر خوابوں کے بل کہاں، خواب تو آدمی دیکھتا ہے، پکاسو کے مسخرے خواب نہیں دیکھتے، وہ تو صرف تماشائیوں کو دیکھ سکتے ہیں، تالیوں کے شور کو سن سکتے ہیں، پکاسو کے مسخرے روٹی کو سوچ رہے ہیں،
मगर नहीं, वो तो सिर्फ चाबुक खा सकते हैं। रिंग मास्टर उनका खुदा है। जब तमाशाई अपने घरों को लौट जाते हैं, मसखरे अपने खेमे में वापस आ जाते हैं, वो इतने थक चुके होते हैं कि उन्हें नींद आ जाती है। उन्हें ख्वाब देखने की मोहलत नहीं मिलती। रंगे हुए चेहरे और बेहंगम लिबास के पीछे एक आदमी है जो रोना चाहता है, लड़ना चाहता है, औरत के साथ सोना चाहता है, जिंदा रहना चाहता है, मरना चाहता है, मगर रिंग मास्टर के इशारे के बगैर वो मर भी नहीं सकते। इतने बहुत से रंग। सलाखों से उधर कुछ दरख्त, एक सड़क, कुत्ते की जंजीर थामे एक आदमी और एक डोर जिस पर रंग बिरंगे कपड़े सूख रहे हैं। जिस्मों के बगैर ये कपड़े, बच्चों के बगैर ये मैदान, मोहब्बत के बगैर ये रास्ते। दुनिया कितनी छोटी नज़र आती है। रंग बिरंगे कपड़े सूख जाने पर एक औरत आएगी, तब एक एक करके ये कमीज़ें, पतलूनें और फ़्रॉकें अपने अपने जिस्म हासिल कर लेंगे। तब मैदान बच्चों से और बच्चे खुशी से भर जाएंगे। ये छोटी कायनात रंगों से भर जाएगी। इतने बहुत से रंग, ऐ औरत, इतने बहुत से रंग। बैत। सुंदड़ी तेरा दिल शाह लतीफ़ का बाग़, शाह लतीफ़ का बाग़, जैसे गैब की बात, जैसे गैब की बात, मिट्टी में मस्तूर, मिट्टी में मस्तूर, पानी का एक फूल, पानी का एक फूल, शहज़ादे के पास, शहज़ादे के पास एक अजीब तिलिस्म, एक अजीब तिलिस्म, शहज़ादे का जिस्म, शहज़ादे का जिस्म, सबसे पहला इस्म। घोड़े की मौत। मैंने एक घोड़े को मरते हुए देखा। मरते हुए घोड़े ने क्या देखा? तारकोल की सड़क, उड़ता हुआ कागज़ या एक सिक्का जो बच्चे के हाथ से गिर पड़ा था, या वो जंगल जहाँ पानी और परिंदों के साथ उसने आँख खोली थी, या वो दिन जब पहले आदमी ने उसे देखा था। एक गले सड़े ढांचे पर बारिश होगी, घोड़ा एक और जन्म लेगा, गाड़ी बान के दिल में या किसी नज़्म में। ज़मी का आहंग। ज़मी का आहंग, धूप दरिया, सफ़ेद घोड़े की हिन हिनाहट, खुरूब होते हुए परिंदे, गुलाब का आतिशी पियाला, मुजस्समे का तवील साया, हिकायतों के मुहीब जंगल में ढोल गीतों का ताज़ियाना, अलामतों का सियाह पानी, उतरने वालों की हैरतों में कदीम सूरज के फूल पत्ते। ख़ुदकुशी का फरिश्ता। नौहा सारा शगुफ्ता के वास्ते। इंजन के माथे का सूरज, एक बदन के लाखों टुकड़े, हर टुकड़े में एक सैयारा, सैयारे के दिल में सारा, मैं बंजारा, हाथों में लेकर अंगारा, मिट्टी के सीने में उतरा, बीज में सोया, फूल में जागा, बन बेले में गूंज रहा था साईं मरना का एक तारा। एक अफ्रीकी हिकायत। दिन के वस्त में एक घोड़ा गाड़ी तारकोल की सड़क पर एक मंजिल की जानिब रवाना है। गाड़ी बान के दाहिने हाथ में चाबुक है, सूरज सर पर है और घोड़ा गाड़ी का साया तारकोल की सड़क पर। सड़क के दोनों जानिब लकड़ी के बने हुए मकानात हैं। कहीं कहीं रस्सियों पर रंग बिरंगे कपड़े सूख रहे हैं। मकानों के पीछे जंगल, इतना जंगल कि सूरज की रोशनी ज़मीन का बोसा नहीं ले सकती। दिन के वस्त में घोड़ा चकरा के गिर पड़ता है। लोगों का हुजूम बढ़ता जाता है। गाड़ी बान घोड़े की लगाम को आज़ाद करता है और चार दूसरे सियाह फामों के साथ घोड़े को उठाने की कोशिश करता है। घोड़े की आंखों में बेचारगी का आसमान है, परिंदों और बादलों से खाली आसमान और एक तेज़ तपता हुआ सूरज। गाड़ी बान चाबुक की मदद से घोड़े को उठाना चाहता है, लेकिन कोई तदबीर भी कारगर नहीं होती। एक औरत मकान की बालकनी से ये तमाशा देख रही है। वो आहिस्ता आहिस्ता पेचदार चूबी जीने को तय करती हुई गिरे हुए घोड़े तक पहुंचती है और उसके कान में कुछ कहती है। घोड़ा फौरन खड़ा हो जाता है। गाड़ी बान लगाम कसता है और मंजिल की जानिब रवाना हो जाता है। औरत अपनी बालकनी पर वापस आ जाती है। उसका मर्द पूछता है, तुमने घोड़े के कान में क्या कहा? सियाफाम औरत कहती है, मैंने घोड़े से कहा, मैं वो हूँ जिसे अपने मर्द से पहले किसी ने छुआ और न ही उसके बाद। अगर तू इस सच पर यकीन रखता है तो खड़ा हो जा।